वीडियो में जान डाल देता है साउंड इफेक्ट। तो इस वीडियो में आपको बस आपके सब साउंड इफेक्ट मिलेंगे जो कि साउंड इफेक्ट यूज करता है। जो उसका न्यू वीडियो आ जाता है तो वो अलग अलग साउंड इफेक्ट यूज करता है, जो कि उसके वीडियो के हिसाब से वो साउंड इफेक्ट यूज करता है। लेकिन वो सबसे ज्यादा जो यूज करता है, एक एक करके वो साउंड इफेक्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा जो अंकुर भाई यूज करते हैं। तो वो साउंड इफेक्ट ये You're